अगर आपके घुटने में भी ऐसी आवाज आती है या फिर कट कट की आवाज आती है तो ये अर्ली स्टेज ऑफ अर्थराइटिस हो सकता है। तो आइए सिंपल सी 3 एक्सरसाइज बताता हूँ जिससे कि आपका ये अर्थराइटिस हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। पहली एक्सरसाइज क्या होगी, हम लोग एक जगह पर बैठ के एक पैर ऊपर उठाएंगे, इसका पंजा खींचेंगे और यहाँ पे होल्ड करेंगे। ये हमारा क्वाड्स को मजबूत करेगा। तो दूसरी एक्सरसाइज क्या होगी, दोनों घुटनों के बीच में दोनों हाथ रख के इसको दबाएंगे और 10 काउंट करेंगे। ये हमारे एडेक्टार को स्ट्रॉन्ग करेगा। तीसरी एक्सरसाइज क्या होगी, दोनों घुटनों को मिलाएंगे, हाथ बाहर की तरफ रखेंगे और घुटनों को बाहर की तरफ पुश करेंगे अपने हाथों के अगेंस्ट में। एक सीक्रेट एक्सरसाइज बताऊं जो कि बहुत इजी है और बहुत इफेक्टिव है। करना क्या है, दोनों पैरों के पंजों को ऊपर की तरफ उठाना है